इनाम भी रखा गया है चर्च की ओर से। अगर तुम इसे हमारे हवाले कर दो तो इनाम की धनराशि तुम्हें ही मिलेगी। बोएस कहता है कि देखिए, इन्होंने मुझे पहले हायर किया था, इसलिए मैं इनके साथ विश्वासघात तो नहीं कर सकता। हैरी कहती है अच्छा, तो तुम बड़े खुददार हो। चलो अब मैं तुम्हें एक दूसरा ऑप्शन देती हूँ, या तो तुम इसे हमारे हवाले कर दो या फिर तुम इसके साथ मौत को गले लगा लो। तब भी बोएस हार नहीं मानता और वो लोग मारा को पेश करते हैं वहां पर इसके बाद, जो कि बहुत ही जख्मी होती है। ये देखकर बोएस कहता है कि तुम लोग तो चर्च के लोग हो ना, तुम गॉड पे बिलीव करते हो, आखिर गॉड के बंदे किसी के साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं। हैरी कहती है तुम सोच भी नहीं सकते कि हम क्या क्या कर सकते हैं। इसके बाद वो मारा को शूट कर देती है और ये देखकर बोएस अपनी गन निकाल कर उन्हें शूट करने लगता है। इतने में विच भी एक गार्ड की गन छीनकर बाकी गार्ड्स को शूट करने लगती है। तब और भी ढेर सारे गार्ड सामने आ जाते हैं जो अभी तक छुपे हुए थे। वो सब मिलकर विच और बोएस पे हमला करते हैं। गार्ड्स तो कम होने का नाम ही नहीं लेते, जितने लोगों को ये मार रहे थे उससे दोगुने इन पे हमला कर रहे होते हैं। जिस वजह से बोएस कहता है कि हमें यहाँ रुककर अपना टाइम वेस्ट नहीं करना होगा, हमें भागना होगा। और जब ये दोनों भाग